हेलो दोस्तों, क्या आप भी जियो का फोन यूज करते हो और आपके भी जियो फोन में जो कॉलिंग रिंगटोन है उसका साउंड बहुत कम आ रहा है? तो बिल्कुल सेट कि आज की इस वीडियो आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूं कि कैसे हम लोग जो कॉलिंग रिंगटोन है उसका साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं दोस्तों। तो वीडियो अच्छा तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं दोस्तों। चलिए चलते हैं मोबाइल का स्क्रीन पर और कैसे कैसे क्या करना है सारा स्टेप जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों हम लोग आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। मैं जैसे स्टेप बताता हूँ सेम स्टेप आप भी फॉलो कीजिएगा। आपका भी जियो फोन में जो रिंगटोन साउंड कम आ रहा है वो बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। और एक बात दोस्तों, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं दोस्तों, वीडियो को एक लाइक कर देना दोस्तों। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सिंपली दोस्तों आपको जियो फोन में जाना है और अपने सेटिंग ऐप को ओपन कर देना है। जैसा कि देख सकते हैं मैंने अपना सेटिंग ऐप यहाँ पर ओपन कर दिया है दोस्तों। और एक बात दोस्तों, वीडियो में कोई भी डॉट लगे दोस्तों तो नीचे कमेंट करने पहले उस कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो सेटिंग ऐप है यहाँ पर ओपन हो चुका है दोस्तों। अब आपको जाना है दोस्तों, साइड बटन पर टिपिएगा तो आपको दोस्तों पर्सनलाइजेशन पे जाना है और आपको साउंड पे जाना है दोस्तों। जैसे आप साउंड पे होकर क्लिक करते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको तीन ऑप्शन आपको शो करते हैं दोस्तों। पहला शो करता है वॉल्यूम, फिर शो करता है टोन और नीचे शो कर रहा है अदर साउंड। तो आपको दोस्तों वॉल्यूम पर क्लिक करना है दोस्तों। जैसे हम वॉल्यूम पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको तीन ऑप्शन आपको शो करते हैं दोस्तों। पहला शो कर रहा है मीडिया, फिर शो कर रहा है रिंगटोन और नीचे शो कर रहा है अलार्म। अगर दोस्तों मीडिया को आप इंक्रीज करते हैं तो जो भी आपका वीडियो प्लेयर है या फिर ऑडियो प्लेयर है उसका दोस्तों साउंड बढ़ जाएगा। और रिंगटोन मतलब दोस्तों कि जो भी आपका इनकमिंग फोन आता है या फिर जो मैसेज आता है उसका भी साउंड ये घट बढ़ जाएगा दोस्तों। और नीचे दोस्तों अलार्म का है दोस्तों। तो हम लोग आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग कॉलिंग रिंगटोन की बात कर रहे थे। तो हम लोग दोस्तों दूसरा वाला जो है इसको आपको इंक्रीज कर देना है दोस्तों। आपको दोस्तों यहाँ पर 2 3 या फिर 5 तक रहेगा, इसको आपको बढ़ा के दोस्तों 15 पर ले जाना है। जैसे ही मैं 15 पर लेके चल जाऊंगा दोस्तों तो आप खुद सुन लीजिए कि जियो सोन में कॉलिंग रिंगटोन साउंड कितना रहता है दोस्तों। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पर साइड वाला बटन टिक रहा हूँ दोस्तों और यहाँ पर देख सकते हैं साउंड को दोस्तों। जैसा कि आपने देखा दोस्तों कि साउंड काफी इंक्रीज हो चुका है दोस्तों। आप भी दोस्तों ऐसे स्टेप को फॉलो कीजिएगा, आपका भी जो साउंड है वो 100% इंक्रीज हो जाएगा दोस्तों। और एक बात दोस्तों, अगर आपका साउंड इंक्रीज नहीं होता है तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा दोस्तों। बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो को थोड़ा हेल्प लगा तो एक लाइक जरूर करना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो फटाफट नीचे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। चलिए मिलते कॉन्ट्रास्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।